फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। और आज का टॉपिक है कैसे आप यहां पर रिंगटोन को चेंज करेंगे। ये है टेक्नो के मोबाइल में। फ्रेंड्स, अभी से पहले एक बार और कहना चाहूँगी, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना, घंटी का ऑप्शन उस पर क्लिक करना ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है। आपके सामने सेकंड इंटरफेस आएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन में आपके सामने सेकंड इंटरफेस आएगा, ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ फ़ोन रिंगटोन 1 एंड फ़ोन रिंगटोन 2 का ऑप्शन है, यानी कि जिसमें आपका सिम है, सिम 2 सिम 1 का ऑप्शन दिया गया है। जिसमें आपका सिम हो उस पर आपको क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर फ़ोन रिंगटोन 1 पे क्लिक करें तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर सेटअप कर लेना है। बस आपको क्लिक कर देना है, वो चेंज हो जाएगा। ओके पर क्लिक कर देना है, तो ये ओके पर क्लिक करते ही चेंज हो जाता है। अगर आपको यहाँ पे म्यूज़िक चेंज करना हो तो फिर से आपको इसी पर क्लिक करना है, रिंगटोन पर, ऐड रिंगटोन पर क्लिक करना है। और ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। ऑडियो का भी ऑप्शन है, रिकॉर्ड भी यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ड्राइव का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था सेटिंग। अगर आपको यहाँ पर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, घंटी का ऑप्शन पे क्लिक करना ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो इस वीडियो में एक टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।